क्या आपको पता है कि एयरप्लेन में ऑटोमेटिक डोर्स की जगह मैनुअल डोर्स क्यों लगे होते हैं? असल में एयरप्लेन के बड़े प्लग टाइप डोर्स एक कोर की तरह फ्रेम में टाइटली फिक्स हो जाते हैं, जिन्हें खोलना और बंद करना बहुत मेहनत वाला काम है। लेकिन ये बात भी सच है कि ये डोर्स ऑटोमेटिक डोर से कहीं ज्यादा भरोसेमंद, सेफ और मजबूत होते हैं। सोचो एयरप्लेन में ऑटोमेटिक डोर्स हो और उनका ऑटोमेटिक सिस्टम ही खराब हो जाए तो डोर्स जाम हो सकता है, गलत टाइम पर खुल सकता है और फिर इमरजेंसी में नहीं खुला तो इसलिए एयरप्लेन में ऑटोमेटिक डोर्स नहीं लगाए जाते हैं। ऐसे ही और अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लो।